आप सभी किसान भाइयों को नमस्कार। जैसा कि प्रीवियस लगभग 4 मिनट का वीडियो मैंने रिकॉर्ड किया है, आज बहुत दिन के बाद बारिश हुई है और भारी मात्रा में बारिश हुई है। हैवी रेनफॉल हो रही है यहाँ पे और मैं बाराबंकी ज़िले में इस समय हूँ। आप जैसा कि अभी पूरा वीडियो शुरू से देखेंगे तो उसमें बहुत ही भारी बारिश हुई है और हमारे किसान भाई बहुत ही परेशान थे। धान की रोपाई करने के बाद बहुत काफ़ी दिन से इतनी बारिश नहीं हुई थी और आज बहुत प्रसन्नता हुई। यहाँ जो बारिश हो रही है मेरे कुछ सूत्रों के अनुसार ये बाराबंकी में और आसपास के ज़िलों में ये बारिश बहुत ही भारी बारिश हो रही है। जैसे लखनऊ है, गोरखपुर है, बहराइच है और श्रावस्ती, गोंडा, इसमें बारिश हो रही है। और जो हमारे दर्शक हैं वो भी बताएं कि कमेंट करके कि कहाँ पे बारिश हो रही है, जिससे मुझे बहुत अच्छा लगेगा। आप सभी को मेरा धन्यवाद और इस वीडियो को देखिए और जिन्होंने चैनल को मेरे सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें और इसको शेयर करें और नीचे कमेंट में बताइए कि कहाँ पे बारिश हो रही है, किस ज़िले में हो रही है और किस प्रदेश में हो रही है। बहुत बहुत धन्यवाद।